हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सब। मैं हूं खालिद हुसैन और आप देख रहे हैं आईफोन 16 टेली। आज हमारे पास है 13 प्रो वाइट डिस्प्ले में, और ये 26.3 अपडेट पे ये दोबारा से प्रॉब्लम आना चालू हो गई है और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है। पहले आती थी बट पहले इसका जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व कर दिया था कंपनी ने। अभी ये दोबारा से सेम प्रॉब्लम आने लग गई है और काफ़ी सारे मॉडल में आ रही है। तो चलिए दिखाते हैं आपको कैसे आप इसको रिपेयर कर पाएंगे। ठीक।